इंजन अभी देख सकते हैं कसा हुआ है, ठीक है। और ये बस निकल रहा है अभी, वो भी मैग्नेट पे। ये देख सकते हैं गरारी की कंडीशन आप, पूरी टूट चुकी है गरारी। तो पूरी गरारी अंदर जा रही है क्योंकि इसमें बुश नहीं डाला गया था। जो बस हमें, हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप कुमार, आप देख रहे हैं मेरा चैनल अनूप कुमार मैकेनिक। हमारे पास में आई है ये होंडा शाइन, जो कि इस पर 2-3 मिस्त्री काम कर चुके हैं और 3 बार लगभग ये गाड़ी खुल चुकी है। लेकिन इसका सेकंड और फोर्थ गियर, थर्ड और फोर्थ गियर नहीं आ रहा है। बहुत ही घटिया आवाज़ कर रहे हैं, गड़गड़ गड़गड़ की आवाज़ आ रही है। वो आपको चेक कराएंगे हम किस प्रकार की प्रॉब्लम है इसमें। 3 बार लगभग इंजन खुल चुका है। हमारे पास में मार्केट है एक, वहाँ से ये गाड़ी खिंच के आई है। पहला और दूसरा गियर तो ठीक लग रहा है, लेकिन तीसरा और चौथा गियर गाड़ी नहीं ले रही है। और गड़गड़ की आवाज़, मतलब ऐसे लगता है कि कुछ टूट गया हो इंजन में, और ऐसी स्थिति इसकी बनी हुई है। तो इसे हमें खोलना है और ठीक करना है। क्या है दिक्कत इसकी, पहले आपको चेक कराते हैं एक बार प्रॉब्लम, और गियर किस प्रकार की आवाज़ कर रहे हैं, क्यों नहीं ले रही है। चलिए तो दिखाते हैं आपको किस प्रकार की पोजीशन है। अभी ये गाड़ी सेकंड गियर में और थर्ड गियर में लेके देखते हैं जी। ये आवाज़ सुन सकते हैं हम। आ चुके हैं शॉप पे दोस्तों। चलिए इसे खोलते हैं, अब इंजन करते हैं गाड़ी से अलग। ठीक है, देखिए भाई साहब, बहुत सी है। कहाँ का है देख, बता सकते हैं आप? यहाँ पे पड़ा है मैग्नेट पे, यहाँ पे लगा था ये। इंजन अभी देख सकते हैं कसा हुआ है, ठीक है। और ये बस निकल रहा है अभी, वो भी मैग्नेट पे। चलिए तो गियर बक्सा भी खोल के देखते हैं, गियर बक्सा वाला है कि नहीं। हेड ब्लॉक खुल चुका है, क्लच साइड पूरी खोल ली, देख सकते हैं। अब हमें इंजन को अलग करना है गाड़ी से, ये निकाल के, तब गियर बक्सा हमारा बाहर आएगा और सारी गरारियाँ चेक करेंगे हम क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो निकालते हैं इसे बाहर। पूरा सामान न्यू पड़ा हुआ है, अभी हुआ था पूरे, देख सकते हैं। न्यू पिस्टन, क्लच असेंबली न्यू, क्लच कटोरा, ब्लॉक की कंडीशन दिखाते हैं। हेड इसका न्यू बॉल पड़े हैं, देख सकते हैं, ज़्यादा यूज भी नहीं हुई गाड़ी। ब्लॉक की कंडीशन ये देखिए, बढ़िया है अभी ब्लॉक की कंडीशन, ये देख सकते हैं। चमचमा रहा है बिल्कुल, कोई निशान नहीं। गियर बॉक्स खोलते हैं, निकलने वाला है हमारा गियर बॉक्स। ये क्रैंक केस बाहर आ चुका है। गियर की कंडीशन देखेंगे गरारियों की। ये देख सकते हैं गरारी की कंडीशन आप, पूरी टूट चुकी है गरारी। और भी चेक करेंगे कौन कौन सी गरारी हमारी ख़राब हुई है। ये देख सकते हैं, ये भी गरारी टूट चुकी है। पास से दिखाते हैं आपको, ये देखिए कितनी बुरी तरह से ये गरारियाँ टूटी हैं, बहुत ही बुरी हालत है। एक भी गरारी सलामत नहीं बची है दोस्तों, देख सकते हैं। ये भी टूटी हुई है हमारी गरारी। ये वाली भी जा चुकी है, पूरा गियर बक्सा नाश हो चुका है इसका, देख ही सकते हैं। इसमें ये बुश नहीं डाला गया जो हमें बाहर मिला था दोस्तों, इसकी वजह से ये पूरी बर्बादी हो गई गियर बक्सा भी। सेटिंग सही ना होने के कारण ये सब हुआ है। ये देख सकते हैं पूरी गरारी अंदर जा रही है क्योंकि इसमें बुश नहीं डाला गया था। जो बुश हमें मैग्नेट पे मिला था, मैग्नेट के नीचे डाल रखा था, दिखाते हैं। ये है दोस्तों वो बुश जो डलता कहाँ पे, दिखाते हैं आपको। ये यहाँ पे डलता है, इसके बाद ये वाली गरारी हमारी फिट की जाती है। ये ना डालने के कारण पूरा गियर बक्सा नाश हो चुका है।
चैम्बर चेक करते हैं, चैम्बर तो नहीं टूटा है कहीं पे। ठीक है, देखिए गरारियों के टुकड़े पड़े हैं, निकालते हैं ना बाहर। ये सारे के सारे क्वार्टर चाबी लॉक लग रहे हैं। साफ साफ करो इनको बढ़िया। मैकेनिक की लापरवाही से पूरा गाड़ी का नाश। ये सब इन गरारियों के दांते हैं, सारी गरारियों के दांते हैं। ऐसे हो रहा है काम जी। एक अच्छी बात हुई कि चैम्बर नहीं टूटा एक भी, दोनों साइड के चैम्बर ठीक है। तो ये रहा दोस्तों हमारा पुराना गियर बॉक्स, जो पहले दिखा चुके हैं। सारी गरारियाँ टूटी हुई हैं। ये अभी हमारे किसी काम का नहीं है, न्यू गियर बॉक्स हमें डालना पड़ेगा, जो कि हम ये लाए हैं सेकेंड हैंड मार्केट से। बढ़िया कंडीशन में है ये गियर बॉक्स, और इसे हमें गाड़ी में फिट करना है। इसकी फिटिंग अगर आप देखना चाहते हैं फुल फिटिंग, तो हमारे चैनल पे वीडियो आपको मिल जाएगी, जिसमें हर एक गरारी की सारी जानकारी दी गई है। कहाँ पे कौन सा पिनियन आएगा, सब कुछ बताया गया है होंडा शाइन का, जो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। चलिए अब हम इसे फिट करते हैं इसमें गाड़ी में। ये हमारा जाने वाला है पूरा गियर बॉक्स। इसे अच्छे से फिट करना है दोस्तों। इसके बाद इसके शिफ्टर गियर पिनियन लगा के हम क्रैंक रखेंगे। इंजन में और काम नहीं करना है, क्योंकि पूरा काम हो रखा था इसका। तो हमें सिर्फ और सिर्फ इसका पूरा गियर गरारी चेंज किए हैं हमने, और बाकी का सामान वही है। अच्छे से क्लीनिंग करके फिट कर देंगे, गाड़ी बढ़िया से सेट हो जाए जिससे। न्यू मैकेनिक भाई पड़ गया इस गाड़ी के चक्कर में, और गियर बक्सा सही सेट नहीं कर पाया। चलिए तो अब इसका चैम्बर फिट कर देते हैं क्रैंक केस लगाकर। गियर चैम्बर हमारा दोस्तों फिट हो चुका है। तो ये वीडियो हमारा फुल इंजन पे तो है नहीं, तो आपको हम छोटे छोटे से शॉर्ट दिखाते चलेंगे, और जल्दी से इसका इंजन फुल फिटिंग कर लेते हैं। तो इंजन हमारा फिट हो चुका है दोस्तों। तो चलिए टाइमिंग समझते हैं इसकी किस प्रकार से फिट करते हैं। ये इस पॉकेट को पैरेलल रखना है, और बाल दोनों बंद पोजीशन में हो, वो क्रैंक ये टॉप पर इस निशान के सामने जस्ट। तो चलिए गाड़ी स्टार्ट करके चेक कराते हैं आपको। गाड़ी फिट हो चुकी है, पूरी स्टार्ट हो चुकी, और हमने इसे ट्राई करके देख लिया। इंजन का दिखाते हैं कितनी बढ़िया सफाई से हमने इसे फिट किया है इंजन को। कहीं भी आपको 3-1 ट्यूब नज़र नहीं आएगा,
क्योंकि इतना इस्तेमाल ही नहीं करते हम, ज़्यादा यूज नहीं करते। ये देख सकते हैं हेड है, यहाँ पे लोग बाग बहुत भर भर के लगाते हैं। कहीं से भी कोई रस सेवा नहीं है, ऑयल का कोई भी रिसाव नहीं है। अच्छे से इंजन हमारा फिट हुआ है। उस साइड से भी दिखाते हैं आपको। गियर बहुत ही स्मूथ गिर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में। सॉफ्ट हो चुके हैं गियर, कोई आवाज़ नहीं है, सारी नॉइस जा चुकी है। गियर बक्सा चूँकि पूरा टूटा हुआ निकला था, इसका पूरा चेंज करना पड़ा हमें। बड़ी मशक्क़त के बाद हमें इसका उपलब्ध हुआ गियर बॉक्स। साउंडिंग सुनवाते हैं आपको एक बार, पहले किस प्रकार से थी। ये गाड़ी की है फाइनल साउंड। गियर सभी वर्किंग में है, वो आगे आपको चेक करके बताएंगे हम। सारे गियर चला के दिखाने वाले हैं इस गाड़ी को। साउंडिंग बढ़िया है, गियर बिल्कुल स्मूथ, क्लच है, कोई दिक्कत नहीं है। अब गाड़ी में चलने के लिए रेडी है। तो चलिए आपको दिखाते हैं अब इसके सारे गियर ट्राई करके तो चला के। गाड़ी हमारी है सेकंड गियर में, सॉरी फर्स्ट गियर में, गाड़ी सेकंड गियर में लेते हैं। कोई आवाज़ नहीं है, देख ही सकते हैं, स्मूथ है एकदम। तीसरा गियर आराम से चल रही है गाड़ी, कोई दिक्कत नहीं। टॉप गियर गाड़ी दोस्तों है टॉप गियर में हमारी, बढ़िया से चल रही है, कोई भी आवाज़ नहीं है, कोई वाइब्रेशन नहीं। गड़गड़ की जो भी आवाज़ें थी वो सब खत्म है। बढ़िया से गाड़ी चल रही है हमारी, देख ही सकते हैं। गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया से चल रही है। ओके, थैंक यू, मिलते हैं ऐसी वीडियो में, धन्यवाद। चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं।